दोस्तों, अल्लाह ताला को एक इंसान का चीखना पसंद है। क्या आप जानते हैं क्यों? तो आइए जानते हैं। तो अल्लाह ताला को इंसान का चीखना इसलिए पसंद है क्योंकि इसके आने के बाद बंदा अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करता है, यानी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता है। और शुक्र अदा क्यों करता है? वो इसलिए कि जो हवा इंसान के अंदर बंद होती है वो इसके आने से बाहर निकलती है और अल्लाह ताला आसानी से इसे हवा बाहर निकालता है। तो इसलिए दोस्तों, हम छींक आने के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करते हैं और करना भी चाहिए।